What is MAF? What is AlloMAF? MAFing. These are tricky concept and we'll learn it. And I hope such kind of question examiner will be asking. Maybe he will be asking about what is difference between MAFing and AlloMAF. What is difference between MAFing and MAF? वो आपसे ये पूछ सकता है कि MAF और MAFing के दरमियान क्या फर्क है. वहाँ पे जिस स्टूडेंट ने नहीं समझा इस कंसेप्ट को वो वहाँ टोटली कंफ्यूज हो जाएगा कि मैं अब इस चीज़ को ट्रिकी कंसेप्ट को कैसे देखें. देखिए मैंने आपको बताया था कि एक MAFing जो है ना वो कोई वर्ड हो सकता है. आप चाहें तो साथ साथ जो नोट्स हैं लिखती जाया करें. एक MAFing जो है वो कोई वर्ड हो सकता है, कोई पार्ट ऑफ द वर्ड हो सकता है, एज लॉन्ग एज इट गिव्स मीनिंग. बट एज यू ब्रेक डाउन MAFing इट विल नॉट गिव अ मीनिंग. तो ये आपको क्या एक डिस्पर्स सी उसकी सेंस बन जाएगी. आप समझ नहीं, फॉर एग्जाम्पल हम कैट एक MAFing है, हम कैट को ब्रेक डाउन करते हैं. सी ए लिख देता हूँ, फिर ठा लिख देता हूँ, फिर उसके बाद सी लिख देता हूँ और फिर ए लिख देता हूँ, फिर टी साइड पे लिख देता हूँ. तो वो टोटली ब्रेक डाउन होता है तो वो अपना मीनिंग खो देता है, वो कंप्लीट मीनिंग नहीं देता. फिर मैंने बताया था कुछ MAFing होते हैं बाउंड MAFing और कुछ जो होते हैं फ्री MAFing होते हैं. फ्री MAFing में मैंने वो बताए थे वो MAFing जो खुद स्टैंड कर सकती हैं, दे डू नॉट नीड अनदर MAFing इन अ वे टू स्टैंड, दे कैन स्टैंड बाई देमसेल्फ. ऑन द अदर हैंड आई डिस्कस्ड अबाउट बाउंड MAFing, दे आर नॉट फ्री, दे नीड द हेल्प ऑफ अनदर MAFing इन अ वे टू गिव देयर कंप्लीट सेंस. लेकिन मीनिंग उनका भी होता है. जैसे मैं UN लिख दूं तो अन वो नेगेटिव मीनिंग देता है. तो इस तरह मीनिंग अपना रखते हैं लेकिन दे आर नॉट हैविंग कंप्लीट मीनिंग. लेकिन उनका कोई कंप्लीट मीनिंग नहीं होता एज लॉन्ग एज दे आर एडेड विद अनदर MAFing. सो लेट्स सी, देयर इज अ लॉट ऑफ प्रैक्टिस फॉर यू. आई विल फर्स्ट ऑफ ऑल विल डिस्टिंग्विश बिटवीन व्हाट इज MAF एंड व्हाट इज MAFing. आप में से कोई बच्चा अगर मेरा कोई प्रीवियस लेक्चर आपने सुन लिया है तो मुझे बताएगा कि व्हाट इज MAF एंड व्हाट इज MAFing. Yes, sir. First of all, MAF. MAF is a word segment that represents one morpheme. Yes. In sound or writing. Yes. As in famous. Yes. A morpheme is a meaningful linguistic unit consisting of words such as a dog or a word element such as F at the end of dog. So what is that cannot be divided into smaller units. What is difference between MAF and MAFing? Dono mein farak batana hai kyunki ye confuse karta hai. May I sir, may I please? Yes, anyone. Morphology is the study of actually words and their parts, and MAFings are the minimal unit of words that have meaning. Yes, I'm talking about MAF. And cannot be subdivided further. Yes, definitely. Anything else? Okay, now let's see. I know you have some confusion. इधर देखिएगा जरा. What is MAFing? The smallest contrastive unit of grammar. We'll see with respect to grammar, whenever we are going to discuss about morphology, we'll be discussing with respect, we'll see with respect to grammar. And you know, whenever we study grammar, there is a content word, there is a functional word, and you know, there is a lexical word, and there is a, you know, noun, pronoun, verb, adverb, preposition, conjunction, article, determiner. So there are a lot of, you know, classes. So we even study their classes as well. So as we you know, discuss yesterday, we discuss about the classes as well. So there are some MAFing, they even change the classes as well. But there are some MAFing, they do not change the classes. Classes remain constants, remain same, but they mean to say add some meaning. For example, if there is a singular, they will make it plural. Talk about the inflectional MAFing we discussed yesterday. So whenever inflectional MAFing is added, this is just from singular to plural, it just add
singular to plural. For example, if there is a table, so it will make it tables. If there is a work verb, it will be added ed and it will be worked. Still, it will remain verb. If there is a, you know, apple, so we add s and it will be apples. So it still remain noun, but it has changed, from singular to plural. But category will be same, class will be same. यानी वो फिर भी पार्ट ऑफ स्पीच वही रहा. इन्फ्लेक्शन का इतना मतलब है कि वो आपको क्या बना देगा कि वो उठा के उसको उसको अगर सिंगुलर है तो उसको वो प्लूरल बना देगा. एक और फंक्शन होता है इन्फ्लेक्शनल मार्किंग का, वो भी नोट कर लें. इनफिक्स का काम भी यही करता है. इनफिक्स कैसे, मैंने कल डिस्कस की थी प्रीफिक्स की और सफिक्स की. इनफिक्स मैं आपको डिस्कस नहीं कर सका. इनफिक्स ऐसा मार्फिम होता है जो सेंटर में आता है. कहाँ आता है? सेंटर, वर्ड के सेंटर में आता है. मिसाल के तौर पर कोई बंदा बता, कोई आप में से बताए व्हाट इज इनफिक्स. परहैप्स यू डोंट नो रूट व्हाट इज इनफिक्स. एक तो होता है ना प्रीफिक्स जो पहले आता है रूट के, एक होता है इनफिक्स जो उसके सेंटर में आता है, एक बाद में आता है और एक सेंटर में रूट आता है. रूट के सेंटर में यानी उसके सेंटर में जाके वो एडजस्ट हो जाता है और एक और नया मीनिंग दे देता है. मैं अभी आपको साबित करूंगा. बहुत सारे, एक तो होता है हमारा रेगुलर वर्ब. मिसाल के तौर पर मैंने आपसे कहा वर्क, आपने उसके साथ ईडी लगा दिया, ईडी वर्क बन गया, ये हमारा रेगुलर वर्ब. या कोई और वर्ब ले लें इसी तरह का, जैसे टॉक है, टॉक टॉक टॉक, यानी दूसरी फॉर्म और तीसरी भी उसकी रेगुलर वर्ब. ऐसा वर्ब जिसके आप ईडी लगाने से आपका मसला हल हो जाए और वो आपके वो सारे रेगुलर वर्ब. लेकिन कुछ वर्ड्स होते हैं कुछ चेंज कर लेते हैं अपनी, जैसे डू डिड डन. सेंटर यहां पे कुछ उसकी आगे सॉन्ग, आगे कुछ आगे. फिर एक और होता है जैसे सिंग सैंग संग. अब जो सैंग है वो उसके सेंटर में आए, इसे कहते हैं इनफिक्स. पहले तो सिंग था लेकिन दूसरी फॉर्म वो उसकी क्या बन गई, इरेगुलर वर्ब की सैंग. तीसरी संग. अब जो यू आया है और उधर ए आया है, ये आपके इनफिक्स है. इसको क्या कहते हैं? इनफिक्स. तो ऐसे ऐसी साउंड या ऐसा कोई वर्ड जो सेंटर में वर्ड के ऐड हो जाता है उसे इनफिक्स कहते हैं. ये एक तो होगी इसकी शक्ल है कि वो इरेगुलर वर्ब जो है वो उसकी मिसाल है कि वो. और एक है कि नाउन की फॉर्मेशन, प्लूरल फॉर्मेशन जब बनाते हैं तो तब भी. मिसाल के तौर पर माउस है, तो माउस को हम क्या, उसको जब प्लूरल बनाएंगे तो वो क्या बन जाएगा? एक माउस है ना, माइस. प्लूरल फॉर्मेशन जब उसकी बनाते हैं तो फिर हम क्या करते हैं? माइस उसको कहते हैं. तो वहां पे भी वो चेंज हो जाता है, माउस माइस. तो इसी तरह जो सेंटर में किसी के जाके फिक्स होता है उसको हम कहते हैं इनफिक्स. तो डेफिनेशन मैंने आपके सामने यहाँ लिखी है, इसे जरा देखिएगा. द स्मॉलेस्ट, एक तो मार्फिम की ये एक करेक्टरिस्टिक है, उसका फीचर है कि वो स्मॉलेस्ट होता है, ठीक है. और एक है वो कॉन्ट्रास्टिव भी होता है. एक फोनीम जो है वो दूसरे से कॉन्ट्रास्टिव मीन डिफरेंट होगा, इट विल बी डिफरेंट फ्रॉम अदर मार्फिम. ये भी उसकी एक फीचर है उसका, मार्फिम को पहचानने का कि व्हाट इज मार्फिम. आप आम किसी जिसने ग्रामर पढ़ी भी है, आप उससे जरा डेफिनेशन पूछें, वो आपको कभी नहीं बता सकेगा, इसकी कंप्लीट डेफिनेशन नहीं बता सकेगा. अच्छा, स्मॉलेस्ट का मतलब लिख लें कि ऐसा कि जिसे ब्रेक डाउन नहीं, नॉट ब्रेकेबल. स्मॉलेस्ट का मतलब यहाँ पे है कि नॉट ब्रेकेबल, कि आप उसे ब्रेक डाउन नहीं कर सकते. अगर आप उसे ब्रेक करेंगे तो वो क्या करेगा, अपना मीनिंग खो जाएगा, खो देगा. नॉट ब्रेकेबल, इट इज नॉट ब्रेकेबल, इट कैन नॉट बी फर्दर ब्रोकन डाउन. ये उसकी डेफिनेशन है. एंड वी सी विद रिस्पेक्ट टू ग्रामर, और हमने उसको ग्रामर के लिहाज से देखना है. उसमें कंटेंट वर्ड भी फिर डिस्कस होंगे, उसमें क्या आएगा, प्लूरल भी आएगा, सिंगुलर के लिहाज से भी देखेंगे हम. नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, कंजक्शन, इंटरजेक्शन, प्रेपोजिशन, आर्टिकल, डिटर्मिनर्स, ये सारी चीजों के हवाले से हम एक मार्फिम को देखेंगे. मैंने साथ उसको वन बाई वन मैंने समझाया. देखें, स्मॉलेस्ट होता है, स्मॉलेस्ट का मतलब है कि मीन इट कैंट बी फर्दर ब्रोकन डाउन. कि ब्रोकन डाउन करोगे, मिसाल के तौर पर आप इसको कैट है तो इसको लेट सपोज एक पूरा मार्फिम है, ये एक इंडिपेंडेंट मार्फिम है. मैं ऐसे करता हूं कि टी अलग कर देता हूं,
मैं ऐसे करता हूँ कि सी अलहदा कर देता हूँ, मैं ऐसे करता हूँ कि ए अलहदा कर देता हूँ, या मैं एक और निकाल लेता हूँ ए टी कर देता हूँ, फिर भी कोई मीनिंग नहीं है, सी ए कर देता हूँ फिर भी कोई मीनिंग नहीं। तो ये तब ही मीनिंग देगा, कंप्लीट मीनिंग मुझे तब भी देगा जब ये इकट्ठा होगा, यानी ये कंप्लीट होगा, सी ए टी कैट। एक तो ये चीज होगी कि हम इसे ब्रेक डाउन नहीं करते, अगर ब्रेक डाउन करेंगे तो ये अपने मानी खोदेगा, उसकी डेफिनेशन बताती है द स्मॉलेस्ट कॉन्ट्रास्टिव, के हर फनीम जो है वो दूसरे से डिफरेंट होगा। हमारे पास फनीम है, जैसे हमारे पास एक खैट है और हमारे पास सैट है, ये दोनों कॉन्ट्रास्टिव है, एक दूसरे से डिफरेंट है। एक अन है, एक एबल है, तो ये दो कॉन्ट्रास्टिव है, अलग अलग से। ये एक तो कॉन्ट्रास्टिव होते हैं, डिफरेंट होते हैं एक दूसरे से, हर डिफरेंट, जैसे पेन है, बुक है, ठीक, टीचर है, डस्टर है, ये सारे क्या है, ये सारे मॉर्फीम है, कंप्लीट मीनिंग दे रहे हैं, ये स्टैंड कर रहे हैं, तो ये फ्री मॉर्फीम है। अगर ये स्टैंड, मैं कहता हूं रीअपियर, रीअपियर, तो रीअपियर क्या है, अब री है एक और दूसरा अपियर। इसमें शकीला देखिएगा, ये क्या है और ये क्या है, ये है हमारा प्रीफिक्स। ये क्या अकेला प्री स्टैंड कर सकता है? कैन वी से प्री कैन स्टैंड इटसेल्फ? नो, नेवर, इट कांट स्टैंड अलोन, इट नीड्स यू नो, इट नीड हेल्प्स ऑफ अदर फ्री मॉर्फीम इन अ वे टू स्टैंड। सो देयरफॉर bound morpheme, they need the help of another morpheme in a way to complete their sense. Reappear, breakable, ठीक है, disappear, फिर ये negative भी होते हैं, positive भी होते हैं, वो हम further आज की assignment में discuss करेंगे। It is different from another morpheme. एक चीज इसकी ये है कि जैसे मैंने बताया cat, pen, book, ठीक है, एबल, स्टेबल, अनएबल, रीअपियर, अपियर, प्री, अन, डिस, एंटी, ये सारे जो मॉर्फीम हैं ये एक दूसरे से कॉन्ट्रास्टिव शक्ल में, यानी दे आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, दे नॉट सेम। आगे एक और देखिएगा, लाइक, जैसे कि बुक है, बॉक्स है, पेन है, मार्कर है, कप है, टेबल है, या जितने भी मॉर्फीम हैं, दे आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, कॉन्ट्रास्टिव हैं। कॉन्ट्रास्टिव का मतलब लिखें डिफरेंट, कॉन्ट्रास्टिव का मतलब क्या है, डिफरेंट। और स्मॉलेस्ट का, जिसे ब्रेक डाउन ना किया जाए, ग्रामर, ग्रामर, तो ग्रामर के लिहाज से फिर हम क्या देखेंगे, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडवर्ब, लेक्सिकल वर्ड और फंक्शनल वर्ड। मैंने कल बताया था आपको कि लेक्सिकल वर्ड क्या होते हैं। Anyone among us, you want to tell me about what is difference between lexical word and functional word? Please tell. Any volunteer? What is difference between functional word and lexical word? Anyone? बताएं, मैं आपको कुछ नहीं कहता, नहीं आएगा तो बता दूंगा। अच्छा लगता है। Sir, lexical words में noun, verbs, adverb और adjectives आते हैं। हाँ जी। और फंक्शनल्स में आते हैं कंजक्शंस, प्रपोजिशन, आर्टिकल्स। वेरी गुड, यू हैव टोल्ड क्वाइट राइट। सो द थिंग इज दैट व्हेन वी टॉक अबाउट द फंक्शनल वर्ड आर सच काइंड ऑफ वर्ड्स, वी कांट ऐड न्यू वर्ड इन इट, दे आर कॉन्स्टेंट एंड दे बीन रनिंग फॉर सेंचुरी सेम। सो टॉक अबाउट द लेक्सिकल वर्ड, दे आर बीइंग चेंज। So daily, you know, new words are added in English language. On daily basis, they are growing. इनको हम productive भी कहते हैं। ये constant है। They are constant. They are not changing. Talk about the preposition. Preposition in, you know, even centuries ago, they were same. Preposition जो है वो पहले भी same थी, आज भी वैसी हैं। On, it, upon, ये इस तरह की article, a, and, the, आज भी। यानी ये ऐसे हैं, conjunction जो भी हैं। तो ये ऐसे हैं के जो सेम रहते हैं, जिनके अंदर प्रोडक्टिविटी नहीं बट दूसरी साइड पे प्रोडक्टिविटी है।
वहां पे नए वर्ड आते जाते हैं, कंटेंट वर्ड और एडजेक्टिव जो नए नए तैयार हो जाते हैं, बम्बास्टिक और इस तरह जिगेंटिक और टेरिफिक और इस तरह के गॉर्जियस और कैसे कैसे नए नए एडजेक्टिव तैयार होते रहते हैं। तो इस तरह ये नए नए ये ऐड होते रहते हैं, इनमें कंटेंट वर्ड्स जो हैं वो हमेशा बढ़ते रहते हैं, जबकि लेक्सिकल वर्ड्स जो हैं वो सेम रहते हैं। और उनको याद कर लें फिंगर टिप पे, जैसे प्रपोजिशन है, जैसे कंजक्शंस हैं, जैसे हमारे वो हैं मिनटू से प्रपोजिशंस कंजक्शंस आर्टिकल, आर्टिकल द है, एन है और ए है, वो वैसे के वैसे ही है। इधर प्रोडक्टिविटी है, इधर प्रोडक्टिविटी नहीं है। लेट्स सी, मॉर्फीम कैन बी एनी वर्ड, मॉर्फीम कोई वर्ड हो सकता है। आपसे कोई डेफिनेशन पूछ ले तो आप बताएं भाई मॉर्फीम जो है वो कोई वर्ड हो सकता है या किसी वर्ड का पार्ट हो सकता है, वर्ड का हिस्सा हो सकता है। कांट बी फर्दर सब डिवाइडेड और यू डू इट इफ यू डू इट और इफ यू डू इट, अगर तुम ऐसा मजीद ऐसा करते हो तो फिर क्या होगा, इट विल बिकम मीनिंगलेस, तो ये मीनिंगलेस बन जाएगा, इट विल नॉट गिव यू मीनिंग, तो इसका फिर कोई मीनिंग नहीं रहेगा। लेट्स सी फर्दर, फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहता हूं रीअपियर, ये क्या है, प्रीफिक्स है, री इसका क्या है, प्रीफिक्स है। अब इनफिक्स क्या है, वॉट इज इनफिक्स एंड वॉट इज सफिक्स, अगर हम फर्दर इसको डिवाइड करें तो एक होता है डेरिवेशनल मॉर्फीम और एक होता है इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम। नोट कर लें, इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम के अंदर हमारे सफिक्स आते हैं और इनफिक्स आते हैं, डेरिवेशनल मॉर्फीम के अंदर हमारा प्रीफिक्स आता है। आज मैंने थोड़ा सा मजीद उसको क्लासिफाई करके आपको बताना है। व्हाट इज, ये रिपीट कर दें, यानी मैं लिख देता हूं, इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम एक होता है हमारे पास, अगर हम मॉर्फीम को देखें, बाउंड मॉर्फीम को देखें, बाउंड मॉर्फीम हमने देखा था, तो बाउंड मॉर्फीम के अंदर एक होता है डेरिवेशनल और एक क्या होता है इन्फ्लेक्शनल, और इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम के अंदर यहां पे नोट कर लें, मैं पूरा तो नहीं लिख सकता लेकिन आप समझ रहे होंगे कि सर क्या लिख रहे हैं। अच्छा, इन्फ्लेक्शन मॉर्फीम के अंदर मजीद हमारे पास होता है इनफिक्स, जो हम इनफिक्स करते हैं उसकी मैंने दो मिसालें आपको दी हैं कि एक तो जब हम प्लूरल फॉर्म करते हैं, जैसे मैंने आपको मिसाल दी, जैसे मैंने कहा कि माउस है, तो इसको जब हम बनाते हैं प्लूरल फॉर्म में तो ये माइस बन जाता है, ठीक है। अब ये जो अंदर इसके लगाया आई, ये क्या इनफिक्स है। और इसी तरह अगर हम हमारे पास सिंग एक फॉर्म है, इसकी दूसरी फॉर्म हम बनाते हैं सैंग, तीसरी बनाते हैं संग, या और भी है रिंग, पहली फॉर्म है। अब इसमें मैं इनफिक्स इस्तेमाल करूंगा, कैसे करूंगा कोई बताए मुझे, दूसरी में मैं लगाऊंगा रैंग बन जाएगी, तीसरी फॉर्म इसकी क्या होती है रंग, तो ये जो रैंग और रंग जो आया है ये इनफिक्स है। अब इन्फ्लेक्शन मॉर्फीम में हमारे पास एक इनफिक्स होता है और एक क्या होता है इन्फ्लेक्शन मॉर्फीम को दबा, एक होता है सफिक्स। ये दोनों हमें सिर्फ किस में मिलते हैं, इन्फ्लेक्शनल मॉर्फीम में, और डेरिवेशनल मॉर्फीम में हमारे पास प्रीफिक्स ही होता है, ठीक है। होप यू गॉट द पॉइंट, मजीद हम डिस्कस करते हैं साथ साथ आपको समझ आएगी। कहते जी व्हाट इज मॉर्फ, फिजिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ मॉर्फीम, नोट कर ले, एक मॉर्फीम की जो फिजिकल रिप्रेजेंटेशन है, फिजिकल हम उसे दिखा सकते हैं, जैसे वो हम फोनेटिक्स रूल में किसी चीज को दिखाते हैं, जैसे कट है तो इसके कितने मॉर्फीम है, इसका एक ही मॉर्फ है और एक ही इसके कितने मॉर्फ है, एक ही इसका मॉर्फ है और एक ही मॉर्फीम है,
सर ए की मॉर्फ है, ए की मॉर्फीम है। देखा मैंने कहा था ना कि आप कंफ्यूज होंगे, इसलिए मैंने कल नहीं पढ़ाया आपको। अब सर क्या मॉर्फ एक है, मॉर्फीम भी एक है, मॉर्फोलॉजी भी एक है? थोड़ा सा सब्र करें। एक मिनट, मॉर्फ मैं थोड़ा सा आवाज बीच में कट गई थी, मुझे मॉर्फ और मॉर्फ की हां जी बताएं। मैं बता, माफ जो है ना, माफ का मतलब है कि उसकी फिजिकल रिप्रेजेंटेशन। जब हम मिसाल के तौर पर जब हम किसी चीज को लिखते हैं तो हम क्या उसे लिख सकते हैं, उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कट है तो कट को मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूं, कैसे, ऐसे मैं उसको लिख सकता हूं, उसकी वो फोनेटिक डिस्क्रिप्शन में उसकी रिप्रेजेंटेशन दे सकता हूं। जिसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं वो हमारा क्या होगा, वो हमारा माफ होगा। तो ये कट जो है इसकी, चूंकि इसका एक ही है, एक ही इसका माफ है और एक ही इसकी इसका मॉर्फीम है, तो इसको हम फिजिकली फॉर्म में जब लिखते हैं तो मैं ऐसे इसको लिख सकता हूँ। कुछ मसाले मैं आगे आपको देता हूँ, उससे मजीद क्लियर हो जाएगा, जस्ट फॉलो करें। मेरे पास है मसाले कुछ और भी। देखिएगा यहां मार्फ लिखे, मतलब माफ का मतलब है फॉर्म थ्रू मॉर्फीम इज रिप्रेजेंटेड, फिजिकल शक्ल, फॉर्म का मतलब होता है शक्ल, थ्रू विच मॉर्फीम इज रिप्रेजेंटेड। कि कोई मॉर्फीम मार्फ का मतलब है कि उसकी फिजिकल फॉर्म जिसमें हम उसको दिखा सकते हैं। मिसाल के तौर पर एक वर्ड होता है पीपल, मैंने आपको बताया था ना, ग्रामर याद रखें, ग्रामर कंट्रास्टिव, मॉर्फीम इज अ कंट्रास्टिव स्मॉलेस्ट मीनिंगफुल कंट्रास्टिव यूनिट ऑफ ग्रामर। पीपल जो है इसके अंदर कितने मॉर्फीम है, इसके अंदर दो मॉर्फीम है और एक माफ है, क्योंकि पीपल की जो, जब इसे हम फिजिकली दिखाएंगे तो पीपल को हम एक दफा ही लिख सकते हैं, दूसरा तो इसके अंदर छुपा हुआ प्लूरल। एक पीपल के अंदर जो मॉर्फीम है वो है प्लूरल भी इसका। जब हम पीपल बोलते हैं तो हमें पता चलता है कि इसके साथ क्या है, लोग कलेक्शन में है, किसमें है लोग, प्लूरल फॉर्म में है ना, एक कलेक्टिव नाउन है ना। मिसाल के तौर पर मैं अगर कंपनी कहता हूं तो कंपनी जो है उसमें बहुत सारे लोग हैं, वो भी एक कलेक्टिव नाउन बन जाता है। तो हमने, मैंने आपको क्या बताया था कि हमने किसमें देखना है, हमने उसको देखना है ग्रामर के लिहाज से। तो ग्रामर के लिहाज से जब हम इसे देखते हैं, पीपल, पीपल ज्यादा लोगों को कहते हैं, तो इसके अंदर एक मॉर्फीम छुपा हुआ है जो कि है प्लूरल उसका, तो हम कहेंगे कि इसके दो मॉर्फीम है, पी वन और पी टू। ये जो एक है ये इसका माफ है, एक इसका प्लूरल जो है, जो हम, जिसको हम फिजिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वन माफ है इसके अंदर और टू मॉर्फीम है, और एक जो है उसको हम पीपल को वैसे लिख सकते हैं और ऐसे शो कर सकते हैं फोनेटिक डिस्क्रिप्शन के थ्रू, शक्ल में दिखा सकते हैं भाई ये है ऐसे लिख, ये जो इसकी शक्ल है ये इसका माफ है। अब दूसरा जो इसके अंदर छुपा हुआ है वो हम बता नहीं सकते, उसे हम क्या किस नाम से जानेंगे कि वो इसके अंदर है, उसे हम कहेंगे जीरो मॉर्फीम, इसके अंदर एक छुपा हुआ है। तो एक मॉर्फीम तो ये है कि वो उसकी, उसके अंदर उसके साथ मौजूद है, दूसरा जो है उसके अंदर छुपा हुआ है जिसको हम प्लूरल कहेंगे, हम कहेंगे इसके दो मॉर्फीम है और एक ही इसका माफ है। जैसे सर क्या मतलब, ये मतलब हुआ जैसे आर्मी है कलेक्टिव नाउन या फ्लॉक या कंपनी, जैसे कि भी आपने बताया, ये एक तो रिप्रेजेंट हो गया लिखने में मॉर्फीम और एक उसके अंदर उसका प्लूरल फॉर्म है। हम उसे कहेंगे कि दो मॉर्फीम है, उसके दो मॉर्फीम उसे कहेंगे कि दो है, और दूसरा जो है वो कहेंगे कि माफ एक है, माफ क्योंकि उसकी शक्ल तो इसकी एक ही है। तो इस तरह मॉर्फीम, कुछ मॉर्फीम ऐसे होंगे जिनकी, जिनके अंदर दो भी होंगे। जैसे मिसाल के तौर पर मैं एक और मिसाल देता हूं, अब ये आप यहां से, लेट्स हैव अनदर एग्जांपल, बुक। अब बुक के अंदर कितने माफ, इसको जरा गौर से देखिएगा, यहां से
अच्छा, आपको लगा है कि इसके अंदर वन माफ, इसके इसके दो हैं, एक बुक है और एक ऐसा, एक हो गया ना बुक। हाँ जी, क्योंकि जिस तरह भी आपने मिसाल दी थी पीपल की, तो पीपल तो